अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मेरे प्यारे दोस्तों, अच्छे देख रहे हो ये बुलडोजर दूसरा, इसका मुसन्नत टूट गया। ये भी देखो बेचारा मुसन्नत टूट गया है। इसका सफाई अभी चल रहा है। देखो कहाँ टूटा हो, इधर से देखो वो मुसन्नत निकला पड़ा है। कल एक बुलडोजर का बना, आज ये दूसरा है। देखो इसके अंदर का देख रहे हो, ये ऊपर रखा और यही ड्राइवर है, यही तोड़ा है इसको।